छपरा के लोगों ने गंगा विलास क्रूज का किया स्वागत। छपरा सारण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वाराणसी से 13 जनवरी को गंगा विलास क्रूज को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया था, जो आज छपरा जिले से गुजरा। इस क्रूज के स्वागत के लिए सारण जिला प्रशासन के कई अधिकारी, बीजेपी के छपरा सदर के विधायक डॉक्टर सीएन गुप्ता, भाजपा जिलाध्यक्ष रामदयाल शर्मा सहित कई लोग यहां पर उपस्थित थे। इस क्रूज का रूट वाराणसी और गाजीपुर होते हुए बक्सर, छपरा, पटना, मुंगेर और भागलपुर के सुल्तानपुर, बंगाल से बांग्लादेश होते हुए डिब्रूगढ़ तक होगा। इस दौरान अलग अलग शहरों में इसका लगभग 50 जगहों पर ठहराव होगा। गंगा विलासपुर में 18 कमरे हैं और ओपन स्पेस बालकनी, 40 सीटर रेस्टोरेंट रूम और स्टडी रूम है। AC इंटरनेट, ग्रुप स्पा सुविधा युक्त सैलून है। यात्रा 51 दिनों की है। इसके लिए गीत संगीत, लाइब्रेरी और सांस्कृतिक कार्यक्रम की भी व्यवस्था है। इसके अलावा राजीव स्पा सेंटर, लेक्चर हाउस, लाइब्रेरी और टेलीविजन की भी सुविधा होगी। एक तरफ से देश की सबसे बड़ी नदी यात्रा होगी। लगभग 2 महीने के लंबे सफर के दौरान भारत और बांग्लादेश में 27 नदियों से होकर गुजरेगा MP गंगा विलास की पहली यात्रा में स्विट्जरलैंड के 32 पर्यटक वाराणसी से डिब्रूगढ़ की यात्रा का आनंद ले रहे हैं। 62.5 मीटर लंबे और 12.8 मीटर चौड़े गंगा विलासपुर में 40,000 लीटर का फ्यूल टैंक, 60,000 लीटर का वाटर टैंक है। आज MP गंगा विलासपुर क्रूज सारण जिले के टोलीगंज चिरांग घाट के सामने से गुजरा। लोगों ने इस ग्रुप का अपने अपने तरफ से स्वागत किया। सरकारी अधिकारियों से लेकर भाजपा के कार्यकर्ताओं और स्थानीय लोगों, स्कूली बच्चों में इस क्रूज को देखने के लिए काफी उत्साह था और यह क्रूज डोरीगंज चिरांद घाट पहुंचा तो स्थानीय लोगों ने अपने अपने तरह से इसका स्वागत किया। यही चिरांद का पुरातत्व स्थल है जिसको भारत सरकार के द्वारा यहाँ नवपाषाण काल के समय के ताम्रपत्र एवं अवशेष मिले हैं, जिसको लेकर पर्यटक आज यहाँ घूमने आए हैं। देखिए, देख रहे हैं कि वहीं इस में इनका स्वागत किया जा रहा है। और Und wir sind glücklich, dass wir alle Regierungsarbeiter sind für Sie. Und das ist ein Beispiel von Sand. Dieser Lokalplatz ist bekannt für Sand. Und das ist von Mahabharata, ja, zum indischen Epos. Heute, wir haben gesprochen, indische Epos Ramayana und Mahabharata. Und das ist von Mahabharata. इनके बारे में बताया मौरद्वाज, दस इज उप मौरद्वाज, महाभारता दस वेंडर क्लिनिक, वेंडर क्लिनिक अर्जुना हट इन कोपन है श्रेष्ठ है इसे कौन आलस व गुड और ड्रिंक पॉजिटिव एनर्जी दस इज की प्रॉब्लम। यह जो साइट है Und das ist die echte Platz für indische Archäologie. Vielleicht 6000 Jahre vor Christus. Ja? Madam, us hatagi na. Das ist Und baki to Ganga mein bhi ye important fact hai yahan se jo mujhe sunta hai. Bitte kommen Sie hier, das ist sehr wichtig für unseren Welt. Archäologie hat in vielen Plätzen einen Teil von dieser Zivilisation gefunden. Hier war eine Höhle von der alten Zivilisation. Ja? Hier haben sie gefunden. Eine Höhle. 13 ist der One. Von 13 Plätzen, ein ist auch hier. Die indische Archäologie hat hier gefunden. Ein Bild machen, weil das ist die. Very important.
in some places. I request Captain Saab to make a head down and inform. What message you will give to your country people? Yeah, I will tell about and I will say go traveling to India. Yes, and I'm so happy to be once in my life on the Ganges. No. In this restaurant. Switzerland. What is your experience in this journey? In this journey, yeah. In India. From Varanasi to Dibrugarh. It's amazing on such a boat, to be on such a boat and to see your landscape and your people. And they do such a lot of things for us. How do you feel now? I'm happy. What do you want to send message to Indian? Yeah, you are so friendly people and we love our food. I love it much more than in Switzerland. We eat not so spicy. I like the spices. I like the flowers. I like the people. Namaste. Dhanyavaad. Namaste. Namaste, India. What message you will give to your country? You know, another very warm welcoming here, and usually when I'm traveling I do not see so many people welcoming us, and it's a great I'm enjoying it. This is not what I expected. Very great time. Thank you. Your name please? Yes. Your name please? Your name please? I'm Peter. I feel very well. It's a very nice country and I like it here very much. It's a pretty country. Yes. About this place. That's very, the people are very friendly, very nice. Okay. And what's your name? My name is Andreas. Thank you. I'm flushed and astonished and fine, great. The people are so warm and I never have had in my life such a kind of welcome. Thank my you. Life. Great. जो क्रूज है इस बहुत ही सराहनीय कदम है. जो सबसे बड़ी बात ये है कि जो नदी में नाव चलती है चाहे जहाज चलती है इससे नाव नदी का गाद साफ होता है. तो गाद के गाद तो सफाई रहेगा. उसके बाद यहाँ पुरातत्व स्थल का निरीक्षण करेंगे लोग. स्वच्छ रहेगा और जिस राज्य से गुजर कर जाएगी उस राज्य के पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा. यहाँ आज के आए लोग घूमेंगे कहाँ? यहाँ चिरांद पुरातत्विक स्थल का ये लोग मुआयना करेंगे सर. देखेंगे यहाँ पूर्व पाषाण नव पाषाण युग का जो अवशेष रखा हुआ है उसको ही लोग देखेंगे और बहुत अच्छा लग रहा है. क्या नाम हुआ आपका? मनोज. देखिए देश और राष्ट्र के पर्यटन में एक माइलस्टोन है जब सरकारों ने ये तय किया है कि विश्व का सबसे बड़ा रिवर क्रूज़ जो वाराणसी से शुरू होकर डिब्रूगढ़ तक जा रहा है इसी क्रम में ये गंगा विलास क्रूज सारण जिले में भी आ रहा है. इसके अंदर 31 अतिथि हैं जो सारण जिले में जो हमारे यहाँ का नव पाषाण युग और ताम्र युग का नियोलिथिक और कैल्कोलिथिक जिसको कहते हैं उस एज का जो बहुत ही महत्वपूर्ण साइट है उस साइट को देखने आ रहा है. मानव सभ्यता के इतिहास में इस
स्थान का अत्यंत ही महत्वपूर्ण उल्लेख है, तो उसके दृष्टिकोण से यह एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त स्थल है और इसी कारण से ये विदेशी सैलानी हमारे यहाँ अतिथि के रूप में इसको देखने के लिए आ रहे हैं। 2500 ईसा पूर्व जब दुनिया लिखना पढ़ना सीख रही थी, हमारे यहाँ जीवन फल फूल रहा था और किस स्थिति में था, उसकी आर्थिक स्थिति क्या थी, उस समय की सामाजिक स्थिति क्या थी, वहाँ के यहाँ के फ्लोरा और फौना क्या थे, उन चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए लोग आ रहे हैं। तो 31 लोग हैं, हम लोग उनके स्वागत के लिए आए हैं। जिला प्रशासन यहाँ पे उनकी सुरक्षा और उनको सहायता प्रदान करने के लिए उपस्थित है। हमारे साथ हमारे अनुमंडल पदाधिकारी, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, पुलिस बल और अन्य मजिस्ट्रेट्स यहाँ पे हैं ताकि किसी प्रकार की असुविधा उनको नहीं हो। आज यहाँ उत्सव का माहौल है, जैसे जश्न का माहौल है, हम लोग के लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि विदेशी पर्यटक हमारे चिरांद जो राजा मोरदज की नगरी चिरांद का एक गौरवमय इतिहास रहा है, उस इतिहास के को देखने के लिए यहाँ आ रहे हैं। और अच्छी बात है तो चिरांद के इतिहास के विषय में जाने, जो नौपाषाण युग का इतिहास रहा है, यहाँ खुदाई में बहुत सारे कैसे लोग हैं इस क्रूज में बैठे हो, कहाँ कहाँ? क्रूज में सारे लोग स्विट्जरलैंड के हैं और कुल 21 मेंबर हैं। ये आज कब कितना देर यहाँ रुकेंगे? यहाँ 1.5 घंटे की। क्या नाम है आपका? मेरा नाम श्वेतांग राय।